ऐसी ऐसी गोलियां बन जाती हैं, सफेद चने के बराबर हैं लगभग। 1 कप पानी के अंदर हमने गोली डालनी है और इसको अच्छी तरह से घोल लेना है, चाहे सूखी हो चाहे गीली हो। इसको हमने अच्छी तरह से पानी में घोलना है, बिल्कुल घुल जाए ये गोली। थोड़ा टाइम लगता है, आप अच्छी तरह से इस गोली को घोलिए और ध्यान से वीडियो को देखिए हम कैसे यूज करते हैं इसको प्रयोग कैसे करेंगे, ये भी एक देखने की बात है। यह नहीं कि आपने गोली घोली और आपका काम हो गया, नहीं, आपने इसको यूज करना कैसे करना है, इसको कैसे प्रयोग करना है, इसको भी आपने देखना है ध्यान से। क्योंकि हम जो वीडियो बना रहे हैं ये वो नहीं है कि वैसे तुक्का मार के हैं। हमारे बुजुर्ग, हमारी नानी, हमारा नाना, हमारी दादी, हमारे परदादे इसको बनाते आए हैं और घरों में यूज करते आए हैं। वैध हो या ना हो, हर आदमी पहले ज़माने में जानता था, क्योंकि उस ज़माने में कोई MBBS डॉक्टर वगैरह नहीं थे। उस ज़माने में तो घरों में हर बुजुर्ग अपना घरेलू वैद्य था। तो ये उनके नुक्ते हैं हमारे, आपको बाजार में नहीं मिलेंगे, ऐसे मिलेंगे लेकिन उसमें वो नहीं होगा, उसमें कुछ भी आ सकता है। अपने घर में आप बनाइए और प्रयोग कीजिए, देखिए पानी का रंग कैसा हो गया। और फिर इसको जब पिएंगे इसका टेस्ट भी देखिए बहुत बढ़िया लगेगा, आपके बच्चे भी पिएंगे अच्छा लगेगा। थोड़ी काली मिर्च तो है जो चरचरी लगेगी, लेकिन वो भी टेस्ट के अनुसार है, टेस्ट आ जाता है उससे भी। देखो कितना शानदार इसका रंग बन गया है और कितनी शानदार खुशबू है, और हर एक की इच्छा होती है पिए। हम बाज़ार में जलजीरा पीते हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें पीते हैं बाज़ार की जाके, उससे अच्छा तो यही है। अगर आपको खांसी नहीं है, कुछ नहीं है, जब भी कभी कभी पी सकते हैं, कोई इसका नुकसान नहीं है। इसको अगर घर में बना के रखें प्रयोग कर सकते हैं। बच्चों को कम मात्रा में दें, ऐसा नहीं है कि उनको भी पूरी 1 गोली दे दें, आधी गोली घोल के बच्चों को दे सकते हैं। और अगर बिल्कुल छोटा बच्चा है उसको क्या करना है कि इसको कपड़े में छान लेना है। इसको बिल्कुल छोटा बच्चा है, मान लो साल का, 2 साल का, 2-3 महीने वाले बच्चे को नहीं देनी, 6 महीने वाले बच्चे को नहीं देनी। साल 2 साल का बच्चा है, 2 साल का बच्चा है, उसको छान के, कपड़े में छान के तब इस पानी में से आधा चम्मच पिला सकते हैं एक टाइम। ऐसा नहीं कि पिलाते जाओ, तो उसको भी कई तरीके से हजम करेगा, ठीक करेगा, सब कुछ करेगा। ये बहुत से काम आता है, बहुत सी चीज़ें ठीक करता है, हमारे शरीर की पाचन क्रिया में भी काम आता है। और जो हमारे आँखों ये नसें हैं ये गले की, अब इसको पीना कैसे है, लेना कैसे, अभी देखिए। धीरे धीरे बूंद बूंद करके, सिप करके 20 मिनट में इस कप को आपने ख़त्म करना है। थोड़ा थोड़ा लीजिए, थोड़ा थोड़ा, इतना इतना लेके, और गले में से धीरे धीरे गुजरने दीजिए, ताकि अगर श्वास नली में कोई इफेक्ट हो, कोई नुक्स हो, श्वास नली में सूजन हो, कुछ हो, ये उसको भी ठीक करेगा। हमारी जो छाती है उसमें किसी प्रकार की बलगम है और वो चिपकी हुई है, उसको भी फाड़ के अलग कर देगा, और वो हमारी लैट्रिन बाथरूम के जरिए हमारे शरीर से बाहर निकल जाएगी। उसके अलावा हमारी जो आंतों को है उसके अंदर कुछ चिपकी हुई होगी बलगम, उसको भी साफ करेगा। और फेफड़ों के अंदर किसी चीज़ के अंदर किसी प्रकार की बलगम चिपकी होगी उसको साफ करेगा। सूखी खांसी हो, गीली खांसी हो, बलगमी खांसी हो, सब में ये काम करेगा। हाँ, किसी को कम किसी को ज़्यादा काम कर सकता है, किसी को जल्दी आराम करेगा, किसी को थोड़ा टाइम ज़्यादा ले लेगा। 1 गोली जो पानी में डाल के पिए उसको कैसे बनाना है उसको हम दिखा रहे हैं, इसको ध्यान से देखिए। अभी हम जो है इसको बना के दिखाते हैं, इसका एक एक चीज़ डाल के पाउडर बनेगा। अभी आप ध्यान से देखिए। अभी हम इसमें ये अनार का जो बक्कल है वो मिक्सी में डाल रहे हैं।
ये अनार का बक्कल हमने लिया है 10 ग्राम। ठीक है जी, इसका वजन 10 ग्राम अनार के बक्कल मतलब अनार के छिलके का वजन सूखे हुए का 10 ग्राम होना चाहिए। ठीक है जी, ये हमने ये रख दिया। उसके बाद हमने ये पीपल ली। ये पीपल का वजन भी हमने तोल के रखा हुआ है, पहले 10 ग्राम है, 10 ग्राम। ठीक है जी। और जो हमारी ये सौंठ है ये भी 10 ग्राम होनी चाहिए। ठीक है जी। और जो हमारी काली मिर्च है ये भी 10 ग्राम ही होनी चाहिए। ठीक है। लेकिन ये जो जौ खार है ये 6 ग्राम होना चाहिए। नोट करो, जौ खार 6 ग्राम। सौंफ, सौंफ भी 10 ग्राम होने चाहिए। अब हमने ये 6 चीजें मिक्स कर ली हैं। इन 6 चीजों को हम मिक्सी में डाल रहे हैं। आपको पीस के दिखाएंगे और पीसने के बाद इसका पाउडर हो जाएगा। पाउडर होने के बाद हम इसमें 7वीं चीज मिलाएंगे और उससे गोलियां बनाएंगे। आपने देखते रहना और ध्यान से कितनी बड़ी गोलियां बनानी है, और फिर उन गोलियां बनाने के बाद आपने उन गोलियों का प्रयोग कैसे करना है यह भी ध्यान देने की बात है कि आपने उन गोलियों का प्रयोग कैसे करना है। ये पाउडर बन रहा है, मिक्सी चल रही है। देखिए बहुत बढ़िया पाउडर बना है। अगर आप इसको चाहें तो छान भी सकते हैं ताकि कोई इसके अंदर वो ना रह जाए, लेकिन हमारा पाउडर बहुत बड़ा है, बढ़िया है, बहुत बारीक है और बहुत ये बढ़िया बन गई है। और मज़ेदार चीज़ ये है कि इसमें से खुशबू भी बड़ी शानदार आती है, बहुत प्यारी खुशबू है और बहुत अच्छी वो है। ये बच्चों को भी ऐसी खुशबू पसंद होती है, ऐसी खुशबू है कि जो बहुत अच्छी लगती है। ये पाउडर हमने प्लेट में निकाल लिया है। ठीक है जी, हमने ये पाउडर ले लिया है। अभी देखो ध्यान से देखना है हमने इसमें 7वीं चीज क्या मिलानी है और कितनी मात्रा में मिलानी है। इसमें हमने 8 ग्राम जो है गुड़ मिलाना है। लेकिन ये गुड़ सिंपल गुड़ नहीं है जैसे आप दुकान से ले आओ डाल दिया। आपने गुड़ 3 साल पुराना लेना है। ये खास ख्याल रखना है कि गुड़ जो है वो 3 साल पुराना हो। ठीक है जी, आपने 3 साल पुराना गुड़ लिया और इसके अंदर जो है हम मिला रहे हैं गुड़। गुड़ मिला के आपको थोड़ी सी गोलियां बना के दिखाएंगे। हाँ जी, क्यों इतना अगर ज़्यादा पूरी गोलियां बनाने लगेंगे तो टाइम लगेगा। आपको 2-4 गोलियां बना के दिखाते हैं। और गुड़ आप ज़्यादा भी ले सकते हो जिससे गोलियां मतलब तैयार हो जाएं, इतना गुड़ लिया जा सकता है। और गुड़ के अंदर जो है हमने इसको अच्छी तरह से मिला लिया है। ये जो पुराना गुड़ होता है ये अमूमन पिघल जाता है। जितना पुराना होगा उतना आपको पिघला हुआ मिलेगा। ऐसा पानी या कोई ऐसी चीज नहीं मिलानी है, कम पड़े तो गुड़ ही मिलाना है बस। और इसकी कितनी बड़ी गोली बनानी है ये देखिए। हाथों को अच्छी तरह पहले साबुन से धो लेना है। कभी ऐसे बनाओ वो भी ठीक नहीं है। हाथों को अच्छी तरह धो लेना है और तब गोलियां बनानी है। इसका साइज बनाना है हमने, जैसे सफ़ेद चना होता है उतना बड़ा साइज होना चाहिए। बराबर बराबर सफ़ेद चने के बराबर हमने गोलियां बना ली हैं ये। अब इसको कैसे रखना है, इसको छाया में रखना है, अपने अंदर छाया में रखना है।
छाया में ये गोली सुखा लेनी है। सर्दियों में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, गर्मियों में कम टाइम लगता है। तो जब बिल्कुल सूख जाएं, आप देख लें बिल्कुल सूख गई हैं तभी रखनी है। अगर वैसे किसी डब्बी में डाल के रख देंगे तो उनको उल्ली लग सकती है। और पूरी तरह सूख जाएंगी, थोड़ी सख्त हो जाएंगी, आप देख लेंगे, एक गोली को तोड़ के देख लें और आपको सही लगे सूख गई है तो इसको डब्बी में डाल के रख सकते हैं। अब इसका हमने प्रयोग कैसे करना है। ये गोलियाँ काफ़ी टाइम तक खराब नहीं होती, ये 3-4 साल खराब नहीं होंगी। एक बार बनाने के बाद आप रख सकते हैं इसको घर में आसानी से बना के। और ये सर्दी गर्मी हमेशा ही काम आती है। ज़रा क्वांटिटी का खुद ही अंतर डाल सकते हैं। थोड़ा सर्दी में अगर एक गोली से आराम नहीं आ रहा, 2 गोलियाँ ले सकते हैं। अमूमन एक गोली से ही आराम आ जाता है। हम आपको अभी बताते हैं इनका यूज कैसे करना है। जरूरी नहीं बिना खांसी के भी इसको ले सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो गलत हो। हर चीज़ बलगम पे और बलगम को जैसे काली मिर्चें फाड़ती हैं, और जो सौंठ है ये बाय वगैरह में भी, दर्दों में भी काम आ सकती है और बिल्कुल मामूली मात्रा में होती है। इसी प्रकार पीपल भी आप जानते हैं कि ये खांसी वगैरह वगैरह में पीस के शहद के साथ ली जा सकती है। इसी प्रकार जवखार भी, जवखार और पीपल मिला के भी खांसी के लिए ले लेते हैं करते हुए, तो ज़्यादा श्वास और खांसी की दवाइयों में काम आती हैं। ऐसे सौंफ जो है, सौंफ भी हम खाना खाने के बाद भी ले लेते हैं, मुंह के स्वाद के लिए, टेस्ट के लिए। उसके अलावा भी हाजमा ठीक करता है। तो ऐसे आप छोटी छोटी बातें हैं जिसके बारे में अगर हम ज़्यादा वो करेंगे तो अच्छा नहीं लगता। माँ बहनें कोई गर्भवती हैं, आप डॉक्टर से ज़रूर सलाह लीजिए। जिसको कोई पुरानी प्रॉब्लम है तो डॉक्टर की दवाई बंद नहीं करनी, जो आप ले रहे हो उसके साथ आप ले सकते हो और डॉक्टर से सलाह भी ले सकते हो। आप करके देखिए इसको और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि आप सब्सक्राइब करेंगे, घंटी का बटन दबाएंगे, लाइक करेंगे, आप अपने पड़ोसियों को कहेंगे, आप अपने साथियों को कहेंगे, उनके पास वीडियो भेजेंगे, उनका भी भला होगा। आप किसी का भला करेंगे तो आपका भी भला होगा।